बंधुगण जलवायु परिवर्तन कारण आमको थंडा काश एवं कफ भली समस्या भोगवा पड़ी थाए। यह हेबा मध्य बहुत भल, किंतु जेतेबेले थंडा काश एवं कफ भली समस्या आपण को बहुत अधिक हो जाए एवं आपण सेथिरु बहुत अधिक कष्ट पाई थांती, तेबे आपण को किसी घरे उपचार प्रयोग करिबा बा सेवन करने निहाती आवश्यक। मेडिसिन ठारू दूरे रुहंतु। आपण कोनोसी भी घरे उपचार निहाती ट्राए करंतु। बंधुगण प्राकृतिक उपाय जदि आपण आपणकर शरीर को ठीक रखिबे तेबे आपण को कोनोसी भी मेडिसिन आवश्यकता केबे भी पड़िबो नाही। बंधुगण थंडा भली समस्या जदि आमको बहुत अधिक हो जाए सेथिपाई आमको बहुत अधिक काश होई थाए। आम छाती रे कफ बसी जाए एवं आम आखि एवं नाकरु पानी गड़िबा को लागि थाए। एमिति परिस्थिति रे आमको बहुत अधिक कष्ट अनुभूत होई थाए। तेबे आज मैं आपणक पई एमिति एक प्राकृतिक घरे उपचार नहीं आसीछि जार प्रयोग द्वारा आपणकर कोल्ड बा थंडा भली समस्या सबुदिन पई दूर होई जिवो। घरे सामग्रीर प्रयोग करी आमे एही उपचारटी को बनाइबा। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। बंधुगण आज घरे उपचार को बनाइबा पई आपनको आवश्यकता पड़िबा 200 ml पानी। बंधुगण आपण 1 गिलास पानी आपण एथिरे व्यवहार करंतु। बंधुगण एथिपाई आपनको द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे 2 इंच लंबार एक अदा। देखंतु अदार मु चोपा काढ़ी देइछि। अदा आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पई केते अधिक लाभदायक यह तो आपण समस्त जानिथिबे। यह आम शरीर पई बहुत अधिक गरम होई थाए। सेथिपाई थंडा काश एवं कफ भली समस्या पई बहु पुरातन कालरू लोक माने अदार प्रयोग करि आसुचंती। आपण एमिति 2 इंच लंबार खंडे अदा नियंतु एवं ताहाको भल भाबरे कुटी दियंतु। देखंतु मो एहाको भल भाबरे कुटी नेइछि। एबे आपण एहाको एही पानी रे पकांतु। एबे बंधुगण आपनको एथिपाई द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे पानपत्र। बंधुगण पानपत्र रे एमिति तत्व मिली थाए जहा हम शरीर को गरम पहुंचाई थाए। यह हम बात पित्त एवं कफ को नियंत्रण रे रखि थाए। बंधुगण एही उपचार पाई आपण पानपत्रर प्रयोग निहाती करंतु। पानपत्रर प्रयोग आमे विभिन्न पूजा पर्व रे करिथाउ एवं लोक माने एहाको मध्य खाई थांती। किंतु बंधुगण एहा मध्य आपण जानि नथिबे एहा आपणकर कफ थंडा एवं काश भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। आपण खंडे पानपत्र नियंतु एवं ताहाकू एमिति छोट छोट खंडे छिड़ाई एथिरे पकांतु। बंधुगण पानपत्र आम शरीर पाई बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। एबे बंधुगण आपनको एथिपाई तृतीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे गोलमरीच। बंधुगण थंडा भली समस्या हेले गोलमरीचर प्रयोग बहु पुरातन कालरू होई आसुछि। कारण यह काश थंडा एवं आखिरु पानी गड़िबा नाकरु पानी गड़िबा एभली समस्या को दूर करि थाए। बंधुगण एथिरे एमिति पोषक तत्व मिली थाए जहा थंडा को दूर करने सहित आपणको छाती रे बसिथिबा कफ को मध्य काढ़ी थाए। सेथिपाई आपण एथिरे 7 ରୁ 8ଟି गोलमरीचर निहाती प्रयोग करंतु। प्रथमे आपण 7 ରୁ 8ଟି गोलमरीच नियंतु एवं ताहाकू गुंड करि दियंतु। देखंतु बंधुगण एहाकू मु गुंड करि देइछि। एबे आपण एही गुंड को एही पानी रे मिसांतु। चतुर्थ सामग्री आपणको एथिपाई आवश्यक ताहा अटे तुलसी पत्र। बंधुगण तुलसी पत्र तो आम स्वास्थ्य पाई केते अधिक लाभदायक होई थाए यह तो आपण समस्ते जानिथिबे। बंधुगण यह आमको अनेक प्रकार संक्रमण बचाई थाए। यह आमर इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करि थाए। ता छड़ा थंडा काश एवं ज्वर भली समस्या को मध्य यह दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। बंधुगण तुलसी पत्रर उपकारिता कहिले सरीबनी, किंतु थंडा भली समस्या जदि आपनको हेबोछि तेबे आपण तुलसी पत्रर प्रयोग निहाती करंतु बा तुलसी पत्रर सेवन निहाती करंतु। आपण 5 ରୁ 6ଟି तुलसी पत्र एथिरे निहाती पकांतु। बंधुगण तुलसी पत्र रे एंटीऑक्सीडेंट गुण मिली थाए जहा आपणकर थंडा काश बा कफ भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होई थाए। ता छड़ा यह आपणकर इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करि थाए जहा फल आपण बाह्य संक्रमण रु आपणकर शरीर को बंचाई रखि पारिबे। सेथिपाई आपण एही पानी रे 5 ରୁ 7ଟି तुलसी पत्रर निहाती प्रयोग करंतु। एबे बंधुगण शेष सामग्री आम एथिरे मिसाइबा ताहा अटे गुड़। बंधुगण गुड़ तो आपनको बहुत सहजरे मिल जिवो। गुड़ आम पाचन क्रिया को शक्तिशाली करि थाए। ता छड़ा यह आमर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई मध्य बहुत अधिक चमत्कारी अटे। एथिपाई आपण एथिरे 1 चामच पाखापाखि गुड़र प्रयोग निहाती करंतु।
बंधुगण गुड़ आम स्वास्थ्य बहुत अधिक लाभदायक होता है से आपण एक चामच गुड़र निहाती प्रयोग करूँ। एवं बंधुगण आपण सेते पर्यंत फुटातु जेते पर्यंत आपण एक ग्लास पानी नहीं जेते पर्यंत पानी फुटी फुटी आधा ग्लास न होइजिब सेते पर्यंत आपण ही पानी को फुटातु। बंधुगण पानी फुटिकी अधा होईगला परे आपण गैस बंद कर दियंतु। एबे आपण एहाकु दुईटी जगार छाणी नियंतु जेमिति आपण दुई थर यार सेवन करिपारिबे। तेबे आमे एहाकु दुईटी कप रे छाणी नेबा। जेतेबेले भी आपण यार सेवन करिबे तेबे एहाकु हल्का गरम करिदेबे। बंधुगण जेबे भी आमे यार सेवन करिबा तेबे सेथिरे आमे आउ एक सामग्री ऐड करिबा ताहा होटे महू। बंधुगण एक चामच महूर प्रयोग आपण एथिरे निहाती करंतु। महू मध्य आपणकर स्वास्थ्य बहुत अधिक लाभदायक होता है एवं आपणकर कफ एवं काश भली समस्या को दूर करने बहुत अधिक लाभदायक होता है। से महूर प्रयोग आपण एथिरे निहाती करंतु। ता छड़ा महूर प्रयोग कले यार स्वाद टिके भल लगी थाए। बंधुगण एबे आपणकर एही उपचार बनै प्रस्तुत देखंतु। मु जो एक ग्लास बनैथिली सेथिरे मु 2 कप एहाको बनै नेछि। थरे एहाको सकाळु सेवन करिवे एवं थरे एहाको संध्यारे सेवन करिवे। 2 टाइम आपण यार केवल 2 ରୁ 3 दिन सेवन करंतु। देखिबे आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या सबुदिन पई दूर होइजिब। यह बंधुगण बहु पुरातन एवं बहु परिचित घरेई उपचार अटे। एथुरे आपनको कोनोसी भी क्षति पहुँची न थाए। बंधुगण जदि आपण थंडा भली समस्या पई कष्ट पाउछंती एवं आपणकर आखिरु पानी बाहरुछि आपणकर नाकरु पानी गडुअछि एवं आपणको काश बहुत अधिक होउछि तेबे आपण यार निजे ट्राए करंतु। देखिबे आपनको निश्चय फायदा मिलिबो। बंधुगण एथिरे व्यवहृत समस्त सामग्री आम स्वास्थ्य बहुत अधिक गरम होता है सेथिपाई यह थंडा को काटी थाए। बंधुगण यह आम बातपित्त एवं कफ को नियंत्रण करने सहित आम थंडा भली समस्या को सबुदिन दूर करिथाए। तेबे आपनको ये भिडियोटी किपरि लागिला आमको निश्चय कमेंट कर जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।